गाइस, पिछली वीडियो में आपने देखा होगा कि मैंने आपको F और F प्राइम सिखाया था वीडियो के लास्ट में, बट मेरे को वो पार्ट में डिवाइड करना था, इसलिए मैंने उसको डिवाइड कर दिया था। तो इस बार मैं आपको सिखाऊंगा B के मूव्स, मतलब बैक के मूव्स। तो देखते क्या है वो मूव्स। सो मैंने आपको ये सिखाया था, आपको स्क्रीन पे दिखाऊंगा मैं सब आपकी, ताकि आपको समझ में आए। तो ये है मूव ये था F और ये F प्राइम, और मैं अभी सिखाने वाला हूँ B, मतलब बैक लेयर की मूव्स। तो ये होता है B और ये B प्राइम, ठीक है, B प्राइम। तो आपको स्क्रीन में दिखाऊंगा मैं, मतलब दिख रहा ही होगा आपको, तो मेरे को दिखाने की ज़रूरत नहीं है और आप समझ ही गए होंगे। तो अब बात करते हैं कि क्यूब के स्टेप्स के बारे में। तो क्यूब के स्टेप्स कुछ इस तरीके होते हैं कि हमें पहले इधर एक क्रॉस बनाना होता है। कैसा क्रॉस, मैं आपको दिखाता हूँ। वो क्रॉस कुछ इस तरीके का होता है, देखिए पा रहे होंगे आप कि तो ये क्रॉस कुछ इस तरीके का होता है। तो हमें ये पहले बनाना पड़ता है। तो वो कैसे बनाना है तो आपको दिखाता हूँ। पहले मैं क्यूब को स्क्रैम्बल कर, अब मैंने क्यूब को स्क्रैम्बल कर लिया है। तो सबसे पहली बात, आपको कोई भी दो सेंटर पीसेस ऑपोजिट वाले चूज़ कर लेने हैं। जैसे कि बेसिक्स में हमेशा हम वाइट और येलो के सेंटर्स चूज़ करते हैं, क्योंकि ये बिगनर्स का होता है। तो आप यही करना, मैं तो बोल रहा हूँ आपको, क्योंकि आपको कन्फ्यूजन हो सकती है आगे एल्गोरिथम्स में जो बोलूँगा लास्ट लेयर में, तो उसमें आपको बहुत कन्फ्यूजन हो सकती है। तो मैं बोलूँगा आपको कि वाइट और येलो कलर को ही आप चूज़ करना। तो देखना है इस तरीके से कुछ। तो हमें सबसे पहले येलो का सेंटर ढूंढना है। तो ये है सेंटर, येलो का सेंटर। और मैं आपको एक बात बताऊंगा लास्ट में या फिर बीच में, तो वो एंड तक देखना वीडियो पूरा। और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को लाइक कर देना, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में वीडियो शेयर करना, ताकि उनको भी हेल्प मिले हमारे वीडियोज़ के द्वारा। तो अब स्टार्ट करते हैं। तो क्या है, हमारा पहले सेंटर ढूंढने के बाद, अब ये देखो, ऐसे आप अगर ऐसे पकड़ा हो क्यों, तो ये सेंटर देखो येलो का मिल गया मुझे। तो अब हमें क्या बनाना है इधर, डेजी फ्लावर। तो वो क्या होता है, तो ये होता है डेजी फ्लावर। देखिए दिख रहा होगा आपको। तो इसको बनाने के लिए हमें पहले मैं आपसे इसको बिगाड़ता हूँ, आपको बताता हूँ। ये देखो, हमें इधर वाइट के कुछ एज पीसेस लगाने होते हैं, 4 एज पीसेस। देखो 1 2 3 4। तो इनको पहले आप आजू बाजू में देखना थोड़ा, आपको कहाँ पीस मिल रहा है। तो मुझे एक ऑलरेडी मिल चुका है यहाँ पर। तो इसमें बहुत केसेस हो सकते हैं, तो वीडियो को एंड तक देखना, मैं पूरा बताऊँगा केसेस इस वीडियो में। इस वीडियो में आपको सिखाऊंगा मैं कि किस तरह से आप बना सकते हो क्रॉस। तो सबसे पहले तो ये वाइट का है, येलो का सेंटर है। तो अभी वाइट का एज मुझे यहाँ पर दिख रहा है, तो ये हम सिंपली नीचे कर देंगे। ये लग चुका है, देखो। अब आप बोलोगे कि एक यहाँ पर भी दिख रहा है, तो इसको यहाँ पर लगाना है या फिर यहाँ पर लगाना है। तो क्या करना है, तो सिंपली आप इस वाली लेयर को ऐसा कर सकते हो, एंड इसको आगे ये बिगड़ गया देखो हमारा, तो इसको साइड में करके इसको ऊपर कर देना। फिर से दिखाता हूँ मैं आपको मैंने क्या किया। देखो हमारा ऐसा था स्टार्टिंग में, हमने ये किया था, देखो। तो हमको ये यहाँ पर लगाना है। तो सिंपली हम इसको ऐसे कर देंगे और इसको नीचे कर देंगे। देखो हमारे ये लग गया। अभी हमें ऐसे ही दोनों तो ढूंढते अभी दो कहाँ पर मिल रहे हैं। और तो ये देखो, ये रहा एक। तो हमें ये और यहाँ पर लगाना है ना, बट ये हमारी चेंज हो रही है। हमें करना क्या है, सिंपली हमें ऐसे कर देना है। अब देखो मतलब मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो, अब ये इसकी लाइन में आ चुका है। तो ये देखो, ये आ रहा है। तो ये रहा और एक पीस। तो इसको भी हम सिंपली उसी तरीके से कर देंगे। देखो ये बन गया डेजी फ्लावर। और भी केसेस बताऊंगा मैं, तो वीडियो को एंड तक देखना। तो ये देखो, ये और एक केस होता है जिसमें कि आपके 3 बन जाते हैं और कि एक बच जाता है। ये आपको इधर लगाना है। तो इसमें क्या करना है आपको कि इसको नीचे करना है, इसको यहाँ पर करके इसको ऊपर करना है और इसको नीचे। क्या किया मैंने, दिखाता हूँ मैं आपको। इसको मैंने ये किया था, ये देखो, ये हमारे 3 थे। तो ये हमको यहाँ पर लगाना था। तो हम इसको सिंपली इस वाली मिडल लेयर को नीचे कर देंगे, और ये जो हमारा नीचे गया है ये अब सेफ है।
तो हम इसको साइड में कर सकते हैं। अब ये जो बिगड़ा है हमारा, तो उसको हम वापस कर देंगे ऊपर। अब ये देखो, आप दिख रहा होगा कि इसकी लाइन में आ चुका है ये, तो हम इसको सिंपली इसके लाइन में कर देंगे। तो आपको समझ रहा होगा। तो और भी कुछ केसेस मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये भी एक केस दिख रहा होगा आपको, जिसमें कि हमारे 3 बने हुए, बस इधर का जो है पीस वो इधर है। तो हमें इसमें कुछ नहीं करना है, सिंपली हमको ऐसे करना है 2 बार मूव करके। अब देखो कैसे किया था मैंने, देखो अभी इधर था, तो हमको इसको 2 बार घुमा के इसकी लाइन में 1 2 इसको नीचे कर देना है। फिर अभी इस बिगड़ा था, 2 बार इसको वापस कर देना है, सिंपल। तो अब बात करते हैं कि हम डेजी फ्लावर क्यों बनाते हैं। तो हमारे क्रॉस जो बनाना है हमें नीचे, जो कि पूरा सेंटर से मैच होना चाहिए, तो वो मैं बनाऊंगा अभी। तो कैसे करना है वो, पहले तो आप ना इस वाइट कलर के जो इस पीसेस है उसको देखना, कलर्स कौन से है, वाइट और ऑरेंज है, इसमें कौन सा है, वाइट और ग्रीन है, इसमें वाइट और रेड है, और यहाँ पर वाइट और ब्लू है। तो हमें करना क्या है कि अब ये जैसे कि ब्लू का पीस ले रहा हूँ मैं, तो हमें इसको सेंटर के साथ मैच करना है। तो इसका सेंटर ढूंढना है आपको, ये देखो ये ही रहा है, इसका सेंटर बाजू में ही था, तो हम इसको सिंपली ऐसे कर देंगे। अब ये मैच होने के बाद इसको हम राइट साइड में पकड़ेंगे अपने, ये देखो राइट हैंड है मेरा, इसको 2 टाइम्स घुमाएंगे हम, 1 2। देखो ये क्रॉस बनना चालू हो गया है। अब ऐसे ही हमें 4 साइड्स में करना है। तो रेड का देखो, रेड मैच करता हूँ, रेड का देखो, रेड का मैच हो गया। इसको राइट साइड में पकड़ेंगे, इसको 2 बार घुमाएंगे, देखो क्रॉस का एल बन चुका है। अभी हमें क्रॉस बनना है। तो देखो आपको मैच भी मिल सकते हैं, जैसे कि मुझे मैच मिला, तो इसको जल्दी से कर देना, बिगड़ भी सकता है, कुछ नहीं ऐसा प्रॉब्लम कि इसको जल्दी करना, कर भी नहीं सकते आप। तो इसको मैं यहाँ पर डाल दूँगा, 1 2 लग गया पीस, देखो क्रॉस बन चुका। अब ये लास्ट पीस बचा है, तो इसको ग्रीन का पीस है, तो ग्रीन के सेंटर्स के मैच कर देंगे, और ये देखो हो गया। तो अब मैं थोड़े केसेस लेता हूँ। तो ये एक केस है जिसमें कि आपके 2 बने होंगे क्रॉस के, मतलब देखो, और ये देखो ये 2 नहीं बन रहे, देखो देख ही सकते हो आप, ये फ्लिप हो चुके हैं। तो हमें इसके लिए क्या करना है,